क्या आप लोगों को पता है कि पहले सिर्फ एक टूल को भेजने के लिए नासा को महीनों सालों लग जाते थे, बट अब वो काम सिर्फ कुछ सेकंडों में हो जाता है विद द हेल्प ऑफ 3D प्रिंटिंग मशीन। ओके, तो नासा ने 3D प्रिंटिंग मशीन को एज ए टूल बनाने के लिए यूज़ कर रहे हैं। तो अगर आप लोगों को ये फैक्ट पता थे तो बहुत अच्छा बात है। अगर आप लोगों को नहीं पता थी तो जानने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। थैंक यू।